Hello dear children, I hope you all are fit and fine. Of course you would be, right? Okay, so without wasting much of time, let us begin today's topic. It is an interesting topic. After learning this, you will be able to compare the things, right? What did you hear? That you'll be able to compare the things and in a proper way. Yes, you have learned comparison in many ways. So, dear children, today we are going to learn comparative degree and superlative degree. Now, you can ask me what is comparative degree and what is superlative degree. I'll make you understand. Do you know adjective? What is adjective? Yes, adjective is a describing word which describe more about or modify the noun and pronoun. Okay? So what is adjective? Adjective is that which describe or modify the noun and pronoun. Or simply you can say it tells more about noun and pronoun. That is adjective. Okay. See, in the sentence it given, we noticed many small shops in Assam. So small is your adjective. Katy was looking at a pretty box. So pretty is your adjective. It was a long journey from Cairo to Assam. Long is your adjective. I noticed a beautiful necklace. Beautiful is your adjective. So how would you find out it is adjective or what? See, small shop, it describes about shop. What type of shop there? Small in size, okay? Pretty, what is pretty? The box is pretty. Journey, how the journey? It was long journey. If you ask how, you will get your adjective. Okay, I noticed. Necklace, what or how, what type of necklace? A beautiful necklace. So it use the adjective use before noun. Shop is noun, adjective is small. Box is noun, adjective is pretty. Journey noun, long is adjective. Necklace is noun and beautiful is your adjective. Okay. Now, as I told you that today we are going to learn comparative degree of adjective and the superlative degree of adjective. Now, you can ask me that what is comparative and what is superlative? What is the difference between comparative and superlative? Okay, we'll learn with a very clear definition. Here is the definition of comparative adjective. So what is the comparative adjective? Comparative adjectives are used to compare. So comparative adjectives are being used to compare what? The differences between the two objects. Okay. तो यहाँ पे कंपेरेटिव डिग्री वो होता है जहाँ पे हम टू ऑब्जेक्ट्स के को कंपेयर करते हैं. टू ऑब्जेक्ट्स है ना, टू ऑब्जेक्ट्स बीइंग कंपेयर, दो चीज़ों में जब कंपेयर होता है तब हम यूज करते हैं कंपेरेटिव डिग्री. ओके, डिफरेंस पता लगाने के लिए. फॉर एग्जांपल, सी इफ आई सी दिस इज पेन एंड दिस इज ऑल्सो पेन. अगर मैं पूछूंगी इन दो पेन में कौन सा ज़्यादा अच्छा है,
या कौन सा इतना अच्छा नहीं है। कंपेरेटिव पॉजिटिव में भी हो सकता है, कंपेरेटिव नेगेटिव में हो सकता है, राइट। दैट इज नोन एज अपर और लोअर लेवल ऑफ कंपेरेटिव। अपर लेवल जहाँ पे वो चीज़ की बढ़ावा है ना, अच्छा है। देखो अच्छा में पूछी, आई आस्क्ड अबाउट हाउ ब्यूटीफुल इज द पेन पेन्स, राइट। तो उस दोनों में कौन से ज़्यादा अच्छा है, मुझे तो ये लग रहा है, राइट। आई एम थिंकिंग दैट दिस पेन इज बेटर देन दिस, राइट। सो दिस इज बेटर, ओके। इफ आई से विच वन इज वर्किंग नाइसली, इस बात पे पूछा जाए तो मुझे लगता है ये अच्छा काम करता है, ये बहुत अच्छा दिखता है बट ये अच्छा काम करता है। दोनों में कंपेरिजन हो गया, द क्वालिटी हैज़ बीन कंपेयर्ड। सो इन दिस केस वी कैन यूज कंपेरेटिव एडजेक्टिव। तो कंपेरेटिव एडजेक्टिव कैसे करोगे, हाउ वुड यू कंपेयर द थिंग्स? सिंपली नाउन में, सॉरी एडजेक्टिव में वी विल यूज ई आर। सो हियर आई एम राइटिंग, आई एम मेकिंग अ कॉलम, सो यू विल अंडरस्टैंड दिस इज एडजेक्टिव, कॉमन एडजेक्टिव विल राइट एडजेक्टिव और ऑल्सो नोन एज पॉजिटिव एडजेक्टिव, ओके। पॉजिटिव सिंपली एडजेक्टिव को डिफाइन करते हैं, पॉजिटिव रहने पॉजिटिव देन कंपेरेटिव एंड सुपरलेटिव, सॉरी इट इज टी आई वी, ओके सुपरलेटिव, आई डिडंट, एडजेक्टिव पॉजिटिव एडजेक्टिव कंपेरेटिव एंड सुपरलेटिव। आई गिव यू एन एग्जाम्पल, सी कंपेरेटिव में हम ज़्यादातर एडजेक्टिव के बाद वी यूज ई आर। फॉर एग्जाम्पल स्मार्ट, स्मार्ट इज एन एडजेक्टिव, राइट, स्मार्ट इज एन एडजेक्टिव। सो इफ यू कंपेयर विल राइट कंपेयर बिटवीन टू पर्सन टू थिंग्स देन इट विल बिकम स्मार्टर, स्मार्ट स्मार्टर। सपोज राम इज स्मार्ट बट श्याम इज स्मार्टर, स्मार्टर देन हुम, स्मार्टर देन राम। देखो कंपेरेटिव में दो चीज में ही कंपेयर हो सकता है, दो चीज या दो ऑब्जेक्ट में ही कंपेयर हो सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं हो सकता। तो राम स्मार्ट है तो स्मार्टर श्याम है, अंडरस्टैंड। अगर तीन जन हो गए इट विल जंप टू सुपरलेटिव, बट आई विल एक्सप्लेन व्हाट इज सुपरलेटिव फर्स्ट। फाइन, लेट अस फोकस ऑन द सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव्स। सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव्स आर यूज टू डिस्क्राइब एन ऑब्जेक्ट विच इज एट द अपर और लोअर लिमिट ऑफ अ क्वालिटी, ओके। सो सुपरलेटिव डिग्री वो होता है जो एक एडजेक्टिव का अपर और लोअर लेवल ऑफ क्वालिटी को डिस्क्राइब करता है। नाउ यू कैन आस्क मी व्हाट इज अपर लेवल ऑफ क्वालिटी एंड व्हाट इज लोअर लेवल ऑफ क्वालिटी। सपोज देखो, सपोज देयर आर थ्री फ्लावर्स, डिफरेंट आई एम मेकिंग लाइक दिस, ओके, डिफरेंट फ्लावर्स, फाइन, थ्री डिफरेंट फ्लावर आर देयर। इफ आई वुड आस्क यू which one is beautiful, so what would be your answer? See, ये इतना beautiful नहीं है तो lower level हो गया, ये थोड़ा बहुत beautiful है तो middle level हो गया, और ये इन दोनों से अच्छा है तो ये हो गया high level और upper level of degree। तो ऐसे होता है quality, कोई थोड़ा अच्छा होता है, कोई थोड़ा कम अच्छा होता है, कोई बहुत अच्छा होता है ना। दैट लिमिट, दैट इज नोन एज अपर और लोअर लिमिट। अपर लिमिट जो होता है
दैट मीन्स इट इज द हाइस्ट यू कैन सी, कोई छोटा है ना. इफ आई वुड आस्क इन तीनों में से कौन सा डॉट सबसे छोटा है, सो योर आंसर वुड बी दिस इंस राइट. इन तीनों में से कौन सा डॉट सबसे ज्यादा बड़ा है, दिस वन. तो सुपरलेटिव डिग्री में लोएस्ट लेवल और अपर लेयर ऑफ सॉरी अपर लेवल दोनों ही आते हैं. ओके, लो और अपर, ये भी लो में आ गया, लो लेवल, दिस इज हाई लेवल, ये दोनों ही यूज होते हैं. बीच वाला कंपेरेटिव तो ये आ गया राइट, बीच वाला कंपेरेटिव तो ये आ जाता है. सो यू विल अंडरस्टैंड इफ आई विल गिव यू मोर एग्जांपल, फाइन. बट सुपरलेटिव से पहले, सॉरी सुपरलेटिव वर्ड से पहले मतलब बाद में हम यूज करेंगे ई एस टी कंपेरेटिव. इन कंपेरेटिव व्हाट वेयर वी यूजिंग ई आर एंड इन सुपरलेटिव ई एस टी, फाइन. सो स्मार्ट स्मार्टर देन व्हाट विल बिकम इन स्मार्टेस्ट स्मार्टेस्ट. ओके सी वी आर राइटिंग ओनली एडजेक्टिव इन दिस लिस्ट, फाइन. सो वी कैन राइट लाइक दिस स्मार्ट स्मार्टर स्मार्टेस्ट. बट द मोस्ट इम्पोर्टेंट रूल फॉर सुपरलेटिव इज व्हेन यू राइट सुपरलेटिव इन योर सेंटेंस डोंट फॉरगेट टू यूज द बिफोर एनी सुपरलेटिव एडजेक्टिव. फॉर एग्जाम्पल He is the smartest boy of his class. Okay, see, I use the before superlative. Suppose you will get fill in the blanks, है ना? कि सुपरलेटिव या कंपेरेटिव में फील करो या नॉर्मल एडजेक्टिव में फील करो, हैं? तो ई एस टी लगा है तो उससे पहले तो द यूज ही कर देना. डियर चिल्ड्रेन, आई फॉरगॉट टू टेल यू वन थिंग. इन कंपेरेटिव डिग्री इन द सेंटेंस, अगर कंपेरेटिव डिग्री का सेंटेंस है तो उससे पहले एक चीज ध्यान रखना कि देन लगेगा, टी एच ए एन देन. फॉर एग्जाम्पल ही इज स्मार्टर देन राम और सुरेश, है ना? ही इज स्मार्ट सॉरी आई डिड मिस्टेक स्मार्टर देन सुरेश. स्मार्टर इज योर कंपेरेटिव डिग्री राइट, स्मार्टर इज योर कंपेरेटिव डिग्री एंड इट कंपेयर बिटवीन सुरेश एंड ही, इट कंपेयर बिटवीन सुरेश एंड ही. ओके, सो आफ्टर दिस कंपेरेटिव डिग्री, आफ्टर दिस कंपेरेटिव डिग्री यू विल यूज टी एच ए एंड देन द एड देन द नाउन, उसके बाद ही वो नाउन यूज करना जिससे वो कंपेयर हुआ है. ध्यान रखना, माइंड इट चिल्ड्रेन, हियर बिफोर सुपरलेटिव डिग्री वी यूज द एंड हियर आफ्टर कंपेरेटिव डिग्री वी यूज देन, द एंड देन, फाइन. अंडरस्टूड? लेट अस प्रैक्टिस मोर सो दैट यू विल अंडरस्टैंड. Another example I am giving you. Okay, I'll tell you. Nice. Nice, comparative degree. Nicer. And superlative degree is nicest. But this is not all your rule. हर जगह पे हमें ई आर और ई एस टी यूज करके
नहीं, सुपरलेटिव और कंपेरेटिव नहीं निकालना होता है, राइट। कुछ ऐसे एडजेक्टिव हैं जिसमें यू नो यू विल हैव सम अदर चेंजेस। फॉर एग्जाम्पल, सी दीज आर सम एग्जाम्पल ऑफ एडजेक्टिव दैट इज नोन एज द इरेगुलर एडजेक्टिव। वाई इट इज नोन एज इरेगुलर एडजेक्टिव इन कंपेरिजन, बिकॉज इट हैज इरेगुलरिटी इन देयर डिग्रीज। गुड, बट गुड, सी इफ एज अकॉर्डिंग टू दिस रूल गुड कैन बी गुड और गुडेस्ट, यू आर थिंकिंग राइट द सेम, बट अकॉर्डिंग टू ग्रामर रूल गुड वुड बी बेटर एंड बेस्ट। सो गुड पॉजिटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव, बेटर इज कंपेरेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव एंड बेस्ट इज योर सुपरलेटिव। लाइकवाइज बैड और ओस्ट, लिटिल लेस लिस्ट, मच मोर मोस्ट, फार फर्दर फर्देस्ट। ओके, सो रिमेंबर दिस, राइट डाउन दिस इन योर नोटबुक, दिस एग्जाम्पल्स इन योर नोटबुक्स, सो दैट यू नॉट फॉरगेट। राइट डाउन दिस ऑल, टेक द स्क्रीन शॉट एंड राइट डाउन इन योर नोटबुक, सो दैट वेन एवर यू वॉन्ट यू कैन चेक योर नोटबुक एंड यू विल गेट टू नो। वन मोर इम्पोर्टेंट पॉइंट आई वॉन्ट टू एड, यू हैव टू रिमेंबर दैट, सी कि कुछ ऐसा भी कंपेरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री होता है जिसमें हम कंपेरेटिव डिग्री में मोर के साथ कंपेरेटिव डिग्री वाला एडजेक्टिव यूज करते हैं, एंड सुपरलेटिव में, इन द सुपरलेटिव वी राइट मोस्ट एंड द एडजेक्टिव। सो हियर इफ इट इज पॉजिटिव एडजेक्टिव वील यूज मोर इन कंपेरेटिव एंड मोस्ट इन सुपरलेटिव। इट इज योर पॉजिटिव एडजेक्टिव एंड दिस इज योर कंपेरेटिव एडजेक्टिव एंड दिस इज योर सुपरलेटिव एडजेक्टिव, राइट। नाउ यू कैन आस्क मी, मैम तो हमें कैसे पता चलेगा कहाँ पे मोर यूज करना है, कहाँ पे मोस्ट यूज करना है? सी आई गिव यू सिंपल ट्रिक, राइट। सिलेबल एक चीज ना, एक होता है सिलेबल, आई गिव यू एग्जाम्पल, इट इज सो टफ फॉर यू टू अंडरस्टैंड सिलेबल, दैट्स वाई इम्पोर्टेंट। वट इज दिस इम्पोर्टेंट? तो ये इम्पोर्टेंट है, इसको हम बोलेंगे थ्री सिलेबल वाला वर्ड, ठीक है। मैं थोड़ा हिंदी में बोल देती हूँ ताकि यू विल बी नॉट कन्फ्यूज, फाइन। थ्री सिलेबल, आप पूछते तो मैम थ्री सिलेबल क्या है, यहाँ पे तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 नाइन लेटर है, तो थ्री सिलेबल कैसे पता चलेगा? जब तुम लोग कोई वर्ड को प्रोनाउंस करोगे, राइट। इम, देखो पहले करते हैं इम, राइट, पहले हम प्रोनाउंस क्या करते हैं इम, देन पी ओ आर टी पोर्ट, इम्पोर्ट और इम्पोर, दोनों भी सही, इम्पोर और इम्पोर्ट, इम्पोर टैंट ऐसा भी होता है, राइट। तो देखो इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट ऐसा भी होता है दोनों में, क्योंकि फॉरेन इंग्लिश में जाओगे तो इम्पोर्टेंट हो जाता है, फॉरेन इंग्लिश में जाओगे तो ये इम पोर्ट एंट अलग से साउंड करेगा, तीन में डिवाइड हो, इम्पोर्टेंट। ओके, इम्पोर्टेंट, सो ये देखो ऐसे साउंड करता है जिस टाइम पे वहाँ पे हम यूज करें, देखो यहाँ पे तो कंपेरेटिव हो ही, सॉरी पॉजिटिव हो ही जाएगा, इम्पोर्टेंट, सो मोर इम्पोर्टेंट। देखो यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं होगा, इम्पोर्टेंट है तो यहाँ पे इम्पोर्टेंट आएगा, लेकिन उससे पहले बस मोर लग जाएगा, राइट, इम्पोर्टेंट। यहाँ पे भी कोई चेंजेस नहीं, मोस्ट है तो बस यूज करना है
important, right? So important, more important, most important. Okay, another example. Beautiful, beautiful. Let's pronounce with me. Beautiful, beautiful. See, यहाँ पे भी एक, यहाँ तक ब्यू एक प्रोनाउंस हो रहा है, टी अलग से हो रहा है और फुल अलग से हो रहा है, 1 2 3, तो ये भी थ्री सिलेबल हो गया, तो ये भी हमारा हो जाएगा, थोड़ा सा ब्लर हो रहा है, ओके, ब्यूटीफुल, मोर ब्यूटीफुल एंड मोस्ट beautiful. See, if you remember this technique, it will really help you in future. अभी नहीं बोल रही हूँ कि तुम जैसे भी हो learn कर लो, अगर कर पा रहे हो ये सारी चीज़ तो you are really a brilliant child, right? But if you are not able to do that, at least you can try. Yeah? I'll share with you a number of list that you will be writing in your FNB properly this time. Children, don't skip anything, please write all the homework given to you, fine, and write down in your FNB nicely. I'll be checking that. Okay, so learn. So three syllable mein hum more aur most ka use karte hain comparative aur superlative mein, fine. और दो चीज़ में कंपेरेटिव मोस्ट इम्पोर्टेंट क्या रखना है ध्यान, देन का यूज करना है. देन का यूज कब कहाँ पे करोगे, ये वर्ड के बाद में करोगे. यहाँ पे मैंने इस तरफ लिख दिया है, लेकिन सेंटेंस में जब आएगा ना इस तरफ करोगे. और सब कुछ सुपरलेटिव में द का यूज़ बिफोर द वर्ड करोगे, ठीक है. अब एग्जाम्पल देती हूँ मैं, सो दैट यू विल अंडरस्टैंड मोर. Suneli is the dash, chhod rahi hun, dash. Okay. यहाँ पे word आपको दे रही हूँ, pretty गर्ल. सुनेली इज द प्रेटी गर्ल. अब क्या होगा, द लगा है तो क्या हो जाएगा, प्रेटियर तो हो नहीं सकता, तो द हम किस में यूज करते हैं, सुपरलेटिव में. तो यहां पे क्या वर्ड आ जाएगा, सॉरी, प्रीटीएस्ट गर्ल हो जाएगा. अभिनव is let me think a good adjective. Yeah. Abhinav is a dash my notebook is so small now, it's so dash student. Adjective is good. Now you tell me what would be in the blank. Abhinav is a good student. यहाँ पे किसी के साथ compare तो हुआ ही नहीं है, right? ना the लगा है जो superlative लगा दोगे best use करके, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे बस use हो जाएगा good. Abhinav is a good student. Okay, so we'll practice more. I'll give you list of adjective or comparative degree. You'll write in your FNB and learn it by heart, so that you will be not facing any difficulties during this exercise. Okay, till then, children, take care. Meet you soon.